अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे आप, उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत ठीक हो गए। और आज हम इनको छिलके डालने लगे हैं। और ये देखें माशाल्लाह सारे शौक से, ये देखें ये सब्जियों का छिलके है, इसमें हर चीज़ शामिल है। ये है, इसको क्या कहते हैं, प्याज भी है ये देखना। और ये है माल्ट के छिलके, और ये वो है प्याज के। और ये गाजरें भी हैं, छिली हुई गाजरों के भी है, आलू के भी है, और हर चीज़ ही है इसमें शामिल। क्योंकि जो हम घर बनाते हैं सब्ज़ी वगैरह, तो उसके जो होते नहीं है वो पत्ते उनको काटते हैं ऊपर से, वो इनको फिर ये इनके मिल जाते हैं। और उन दोनों को भी आगे करते हैं। इनको इधर लेके आओ, इधर लेके आओ, छोड़ दो इसको। ये बहुत शौक से खाते हैं, इनको पता ही नहीं लगा। चल जाओ ऊपर चले जाओ तुम तो। माशाल्लाह अब सारी खा रही हैं। तो दोस्तों अब सारी खा रही हैं माशाल्लाह, बहुत शौक से खाती हैं डेली। माशाल्लाह सारी खा रही हैं। वो देखिए उसको ऊपर नहीं किया था। ये सबको मारती है, ये जो है ना, ये वो सबको मारती है, बाकी और कोई भी नहीं किसी को भी मारता। इनको ऊपर ऊपर रख दो, ऊपर ऊपर। तो दोस्तों हमने इनके लिए ना नई खुली भी बनानी है खाने के लिए। जो अब ये इस तरह दो है हमारे पास, एक रात के टाइम होती है, तो ये जो है ना इसमें इस तरह अंदर आ जाती हैं। अंदर नहीं हमें आने देना। एक हमने छोटों के लिए बनानी है और एक हमने बड़े सारों के लिए बनानी है ना। उनको खाने दो, इधर करो इनको। ये फिर माशाल्लाह इनको लिए एक दो बनाएंगे, एक छोटों के लिए और एक बड़ों के लिए। और माशाल्लाह फिर ये देख मारती सबको, ये मारती है। और कल हमने उस बकरी का नया संगल भी लिए थे चैन, तो फिर अब नहीं मारेगी, ये नहीं अब मारती, ये मारती है अब। ये देखें इनकी माशाल्लाह स्पीड कितनी है। और वो देखें वो दोनों उधर मुर्गों का डाला था ना दाना, तो ये सब इधर आ गए। चले इधर, वो बस चले जाए। अंदर भी घास पड़ा हुआ है, वो भी आपको इनको डालते हैं। वो देखें वो आधे तो अंदर ही चले गए। ये देखें, ये देख, चलो ये उठा लो। और ये आज हमने थोड़ी सी सफाई भी अंदर की है। और ये देखना इनको अब घास डालते हैं हम, बरसीन के। ओह ये तो नीचे ही आ गई। ये देखो कितने सारे, ऊपर उठा दो, ऊपर ऐसे। हाँ बस छोड़ दो आप ऐसे। अब इन्होंने सारे खा लेना है। फिर रात के टाइम फुल होंगी, फिर बोलेंगे नहीं सुबह। और ये देखो ये पता नहीं क्यों नहीं खा रही। ये देखिए ये तो मुझे लगता है फूल है, पता नहीं इसको क्या हुआ। बाकी तो सब खा रही हैं। इनको नीचे उतारो, नीचे ये खराब कर देंगे। हाँ खराब कर देते हैं। लेलियों को ऊपर कर चढ़ा दो। हाँ छोटियों को ऊपर चढ़ा दो। फिर ये देखना अभी जाते, इधर लेके आओ ना। हाँ बस छोड़ दो आप। और मुर्गों को उधर दाना डाला हुआ है। माशाल्लाह सब खा रही हैं। बहुत माशाल्लाह प्यारी लग रही हैं खाते हुए। तो ये सब खा रही हैं माशाल्लाह। माशाल्लाह सब खा रही है। ये इस बकरी ने भी अब दूध नीचे उतारा हुआ, ये दोनों पी लेते हैं। एक को मिलता है क्योंकि ये देखे एक थन में इसके दूध होता है और दूसरे में नहीं होता। ये देखो दूसरा कितना छोटा सा है, और उसका भी इसी तरह ही है। हाँ वो देखो आज उसने नहीं ना पिलाया बच्चों को। वो देखो माशाल्लाह आज उसने सही निकाला हुआ दूध। और माशाल्लाह आपको जैसे पता है ये भी बकरी हमारी पहले सूएगी, बाकी तो बाद में सूएंगी। तो फिर मैं इसने भी दूध निकाल नीचे उतारा हुआ है आज, तो मैंने भी देखा है।
अभी मैं आपको भी दिखाता हूँ, मुझे भागती बहुत है। ये देखिए माशाल्लाह इस बकरी ने भी निकाला हुआ। ये देखिए ये नीचे बहुत गिरा देती है दोस्तों, ये चेक करें। माशाल्लाह अब सब खाएंगी, शौक से खाती हैं। और आज हमने इनके अंदर वाली भी सफाई की थी, वो भी आपको मैं दिखाता हूँ। ये देखिए सब, ये हम सुबह सुबह के वक्त आएंगे तो ये भी है एक अंदर के लिए खुली, तो ये भी हमने नहीं लेनी है। और ये इधर ही होगा ताकि फिर वो पहले नहीं हम जो इनकी सफाई करते, ये वो वाली है जो इधर से उठा के हम सारी वो उधर लेके जाती है। मैं आपको वो भी दिखाता हूँ। वो सारी अंदर से सारी उठा के ना इधर ला के फेंक देते हैं। आपने देखा होगा हमने सफाई भी की थी, सारी इनकी की थी। तो फिर ये मुर्गों जो नहीं है, इन्होंने ऐसे पंजे मार ना इस तरह इधर को ले आए हैं। ये इनकी बहुत गंदी चीज़ है, इस तरह मुझे गंदी बहुत लगती है। और वो जो है ना, ये देखिए इधर से उठा रहे हैं और तो ये अंदर जाएगी। ये देखिए ये सूखी हुई है, ये देखिए ये इस तरह की है और ये गिल्ली है। अभी चलो फ़ायदा होता है, क्योंकि इस तरह फ़ायदा होता है कि ये खिला देती है ना जब मुर्गी तो फिर सूखती जल्दी है, वरना ये जल्दी नहीं सूखती। सुबह देखना आपको मैं दिखाऊंगा, जल्दी सूख जाएगी। माशाल्लाह आज तो बहुत गर्मी पड़ी है, बहुत ही गर्मी पड़ी थी माशाल्लाह। सब इधर बकरी खा रही है। तो फिर इसी के साथ व्लॉग बयान कर देते हैं। हमें इजाज़त दे, अल्लाह हाफिज़। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें। तो दोस्तों हमें सपोर्ट भी करें, आपकी मेहरबानी होगी। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिए।